रात के 11:30 बजे हैं। बाहर तेज बारिश हो रही है और बिजली कड़क रही है। आर्यन अपने कमरे में लैपटॉप पर काम कर रहा है। अचानक उसे नीचे की मंजिल से अपनी माँ की आवाज सुनाई देती है। आर्यन, बेटा, जरा नीचे आओ। मुझे अलमारी साफ करने में तुम्हारी मदद चाहिए। आर्यन थोड़ा थका हुआ है। वह अपनी कुर्सी से उठता है और कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ता है। आया माँ, बस 2 मिनट। दृश्य 2, गलियारा, कॉरिडोर। आर्यन जैसे ही अपने कमरे से बाहर निकलकर सीढ़ियों की तरफ जाने लगता है, उसके बगल वाले कमरे, स्टोर रूम का दरवाजा धीरे से खुलता है। एक हाथ बाहर निकलता है और आर्यन का मुंह दबाकर उसे अंधेरे कमरे के अंदर खींच लेता है। दृश्य 3, स्टोर रूम के अंदर आर्यन घबरा जाता है और छुड़ाने की कोशिश करता है। तभी वह देखता है कि उसे खींचने वाली उसकी असली माँ है। वह डरी हुई है और उसके होठों पर उंगली है, खामोश रहने का इशारा। माँ, आप यहाँ क्या कर रही हैं? आप तो नीचे रसोई में। उसकी माँ कांपते हुए धीरे से बोलती है। चुप रहो आर्यन, नीचे मत जाना। मैंने भी वही आवाज सुनी है। दृश्य 4, क्लाइमेक्स। तभी सीढ़ियों के नीचे से फिर वही आवाज आती है, लेकिन इस बार वह आवाज थोड़ी भारी और डरावनी है। आर्यन, बेटा, तुम अभी तक नीचे क्यों नहीं आए? आर्यन और उसकी माँ एक दूसरे को देखते हैं। अचानक स्टोर रूम के दरवाजे के नीचे से उन्हें किसी के चलने की परछाई दिखाई देती है। परछाई वहीं रुक जाती है। अंधेरा छा जाता है और केवल एक धीमी हंसी सुनाई देती है।